इस दादी माँ के पास 4 कबूतर थे। दादी अपने कबूतरों को लेकर बहुत टेंशन में रहती थीं, क्योंकि सभी कबूतर एक दूसरे से नफरत करते थे और आपस में लड़ते रहते थे। एक दिन दादी ने उन सभी को अपने पास बुलाया और सभी को एक पैसे का पेड़ दिया और कहा कि इसे जमीन में लगाकर बड़ा करो। सभी ने एक साथ मिलकर पेड़ को जमीन में लगाया, फिर उसे पानी दिया। कुछ ही दिनों में पेड़ बड़ा हो गया और उस पर बहुत सारे पैसे उगाए। फिर चारों कबूतरों ने पेड़ से पैसे तोड़े और दादी के पास लेकर आए, लेकिन देखा कि दादी तो मर चुकी हैं। फिर चारों कबूतर रोने लगे, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।